सो हे गाइस, दिस इज़ द नेक्स्ट डे और आज है भैया भाभी लोगों की संगीत। तो अभी संगीत का जो आगे का मतलब जो वो होता है ना डांसेस हमारे, उसमें मैं इसमें शॉर्ट्स लगाऊंगी। बट कुछ जो स्पेशल डांसेस होंगे उनके मैं अलग से यूट्यूब में वीडियो डालूंगी। और अभी मैं रेडी हो गई हूँ, ये मेरे कपड़े हैं। सो गाइस, फाइनली आफ्टर अ लॉट ऑफ आवर्स हम लोग 4:30 बजे निकल रहे हैं। और वैसे संगीत तो शायद 12 बजे से स्टार्ट होने वाली थी, लेकिन हमें 5 बज गए जाते जाते। मेकअप तो कर दिया, अंग्रेजी पढ़ दी, गिट पिट तो कर दी, जिम्मे कोई साडी विक्टोरिया, तू कंटी बिग बैन दी, पूरा लंदन ठुमकदा, ओ जदों नचे पैन दी, पूरा लंदन ठुमकदा, तू कंटी बिग बैन दी, पूरा लंदन ठुमकदा, ओ जदों नचे पूरा लंदन ठुमकदा। कि तेरा ही मैं साथ दूं, तेरा बन के रहूं सदा मैं परछावा, तू मेरी हीर में तेरा राजा, करता हूँ मैं तुझसे ये वादा, तेरे बगैर ना कोई दूजा सोनिए। Waiting for me, 'cause we were just kids when we fell in love. In your eyes, you're holding mine. Georgia, hold me in her ass. अभी हम लोग डिनर कर रहे हैं। मेरे बगल में कुक्कू दीदी है, उसके बाद तनु दीदी है, फिर जीजू है। हाय बोलो तीनों। उसके बाद ऋतु दीदी हाय बोल दो। भैया फोन में बात कर रहे तो नहीं कर सकते। अब भाभी भैया फोटो शूट में बिजी है, अभी उनसे भी हाय करवाती हूँ। अरे शिवी अम्मू हाय बोल दो। शिवी हाय। उन्होंने हाय बोल दिया, मैं भैया भाभी से कराती हूँ। भैया भाभी मेरे ब्लॉग में हाय बोल दो। भैया आप भी। ठीक है, थैंक यू। सो गाइस, अंशु भैया की शादी पूरी निपट गई। यहाँ पे सब कुछ खाली हो गया है।
कुछ लोग जो हमारे घर के ही हैं। और अभी तो ओ गॉड, हाँ, और करना जे तेनू भूख लगे आवे तो मैं खाना बन जावा। Well, I found a woman. Stronger than cringy. क्रिंजी Hey, hey, कौन कर रहा था? Hey,